बहुत बहुत स्वागत है आपका मेरे YouTube चैनल में। मैं हूं नीरज सिंह और आप देख रहे हैं नीरज सिंह ब्लॉग। और आज फिर से मोटर ब्लॉगिंग कर रहा हूं। रास्ता घर का आपको पता ही है कैसा है। अगर थोड़ी सी भी 19-20 का फ़र्क होगा तो यहाँ नीचे जाऊंगा, तो इसलिए हमने धीरे धीरे निकालो बाइक को। हेलो, बस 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 मैं ज़रा इसको घुमा लाता हूँ, इसको घुमा के लाता हूँ बाइक को तुम इसको घुमाओ, ठीक है। मेरा घुमाओ आगे तक। अच्छा, अक्टूबर का महीना है और मौसम में ठंड आ चुकी है। और ये मुक्तेश्वर की तरफ का रास्ता है। मैं केवल माइक टेस्ट करने जा रहा हूँ। आज मैंने नया माइक अपने हेलमेट में फिट किया हुआ है। उसकी आवाज़ और उसकी हवा की आवाज़ सारी चीज़ें रिकॉर्ड होती हैं या नहीं मुझे नहीं पता, लेकिन कैसे आती है आप बताइएगा। ओह, बड़ी बस। इस रोड में कोई बड़ी बस आ गई तो आपको किनारे ही होना पड़ता है। मैं तो कहता हूँ बाइक ही खड़ी कर लो आप। बाइक को ठीक है। तो ये वेलकम टू IVRI मुक्तेश्वर कैंपस। तो यहाँ से IVRI की टेरिटरी शुरू हो जाती है। और मौसम जो बारिश हुई थी पिछले दिनों, उससे रोड में बहुत सारा कचरा बह के आया हुआ है और बजरी है रोड में। एक ये ब्लाइंड टर्न है, ब्लाइंड मोड़ है। ये भी एक अचानक से गाड़ी आती है इसमें भी। देखिए क्या खूबसूरत नज़ारे हैं यहाँ पर के भी। मुक्तेश्वर अपने आप में बहुत बहुत ज़्यादा खूबसूरत जगह है। बस परखने वाले की नज़र चाहिए, एक बार की नज़र चाहिए। और रोड की हालत भी आप देख सकते हैं कि तलैया बनी हुई है रोड में। कितना डेंस फॉरेस्ट है IVRI का। स्पीड ब्रेकर, ये है मुक्तेश्वर की मार्केट। वाह, का गेट है। ये मुक्तेश्वर चौराहा। नमस्कार, मुक्तेश्वर बैंक ये है चौराहा। यहाँ से मैं टर्न ले रहा हूँ। इंडियन वेटनरी रिसर्च इंस्टीट्यूट का गेट है ये, आप देख सकते हैं। ये देखिए सामने ट्रैक्टर है जो घास ले जा रहा है। IVRI का ट्रैक्टर है। चलते हैं घर की तरफ, क्योंकि मैं थोड़ा सा दूर आ गया हूँ। केवल चेकिंग के लिए आया था माइक की। नया माइक कैसी आवाज़ देता है, कैसे साउंड करता है, ये मेरे को कुछ पता नहीं है अभी घर के बाद ही पता चल पाएगा। और बाइक की आवाज़ तो लाजवाब है। होंडा की बाइक अपने आप में बहुत स्मूथ इंजन है इसका। और साउंड भी काफ़ी अच्छी है, बेसी है।
खत्म। और परफॉर्मेंस में बिल्कुल भी ऐसी नहीं है कि ढीली ढाली बाइक हो, स्मूथ चलती है। वाइब्रेशन ना के बराबर है ही नहीं, वाइब्रेशन बिल्कुल नहीं है। 350 सीसी का इंजन होने के बाद भी वाइब्रेशन इसके नहीं है। और आप देख सकते हैं रोड आगे जंगल का, पहाड़ में रोड ऐसी होती है कि हैवी बाइक है तो मैनूवर करने में थोड़ी तकलीफ तो होती है। कहाँ आ रहे हो, कहाँ आ रहे हो? चढ़ा देंगे मेरे ऊपर क्या? बिल्कुल नहीं देखते, बाइक वाले को जगह नहीं देते हैं। तो मैं बोल रहा था कि पहाड़ की रोड में गाड़ी को मैन्यूवर करने में थोड़ी सी तकलीफ तो होती है, लेकिन होंडा की ये जो है बाइक है इसमें कोई भी ज़्यादा मेरे को नहीं लग रहा है कि तकलीफ हो रही है। मुझे स्मूथली मैं निकाल दे रहा हूँ गाड़ी। हाँ, वो बात अलग है कोई आगे से बहुत रॉन्ग आ जाए, आपको नाली में गाड़ी डालनी पड़ जाए तो वो थोड़ी तकलीफ दे तो होती है, फिर गुस्सा भी आता है। और क्या कह सकते हैं, बेवकूफ़ों की कमी नहीं है ना। ये सामने जो आप स्कूटर देख रहे हैं ये वाला, इस पर मैंने एक दिन फ़ोटो खिंचानी है। ये लगता है भीड़े मास्टर का स्कूटर जैसा, बहुत अच्छी जगह पर इन्होंने लगाया हुआ है। पुराना स्कूटर है, उसको पीले कलर का पेंट करके लगा दिया है होटल के सामने। और सामने आप देख सकते हैं यहाँ से हिमालय दर्शन दिखता है। और सामने नए नए कॉटेजेस बनते जा रहे हैं, 1 2 3 4 5 6। तो ऐसे कॉटेजेस काफ़ी बनते जा रहे हैं क्योंकि लैंड सारी बिक चुकी है। ऊपर साईं मंदिर है, तो चलते हैं घर की तरफ। नहीं, वहीं तक थोड़ा सा बाइक चला ली, एक ब्लॉग बना लिया ऐसी रोड का ही। जी हाँ, अभी हमारे साथ है अब्राम सर आगे। कुछ बोलना चाहेंगे सर? आप दिख नहीं रहे हो सर, क्या पता मुझे अभी दिख भी रहे होंगे तो। यही कहना चाहूँगा कि जी हाँ, people are enjoying a lot. यस, And I am missing your each and every trip that you have visited that resort, which is nobody can dream out कि वहाँ पे भी resort हो सकता है, because the dead end road was there. He is putting his very best efforts and he is doing a fantastic job. थैंक यू सर। Thank you so much. ठीक Thank you very much. है, चलूँ सर? ओके, थैंक यू। और ये जो है मेरे घर का रास्ता फिर से आ गया। मेरे घर का रास्ता ही ख़राब है पूरी दुनिया में, तो मैं निकाल लेता हूँ गाड़ी यहीं पर, तो मेरे को पैर नीचे रखने पड़ते हैं। दोस्तों मैं पहुंच गया हूँ अपने घर, और ये रहा मेरा घर, ये देख सकते हैं आप घर। वक्त है इस ब्लॉग को यहीं पर को समाप्त करने का। और अगर आपको मेरे ब्लॉग पसंद आते हैं तो प्लीज़ डू लाइक, शेयर एंड सब्सक्राइब माय चैनल। ऐसे ही नए वीडियो के साथ। टिल देन, गुड बाय।